अस्सलाम वालेकुम भाई, तमाम दोस्तों से अस्सलाम वालेकुम। और उसके बाद ये मेरे पास मोटरसाइकिल आया है सुपरस्टार, और इससे से प्रॉब्लम है गियर लीवर की। गियर लीवर ये देखें, गियर स्लिप करता है और गियर अच्छी तरह लगते नहीं। इसके हम आपको बताते हैं कि 10 नंबर का बोल्ट होता है। 10 नंबर के बोल्ट के साथ हमने इसे खोलना है ऐसे जल्दी जल्दी। ये देखें, ये खुल गया। और इसके बाद हमने इसके साथ क्या करना है अब हम आपको बताते हैं। ये 8 mm का है, ये 8 mm का है पाना हमारे पास T-rod, और इसके साथ से हम अच्छी तरह खोल लेते हैं पहले। ये देखें, ऐसे अच्छी तरह खोल के। सादा सी बात है, कोई इतना प्रैक्टिकल काम नहीं, इतनी परेशानी वाली बात नहीं मेरा भाई। ये हमारे पास पतरी है, ये देखें, ठीक है। किसी भी टीम से हासिल कर सकते हैं, किसी भी पेटीएम वाली दुकान से हासिल कर सकते हैं। इसे हमने ऐसे बेंड करके इसके अंदर रखना है, यू बना के। यू बनाना है पहले प्लास की मदद से। आंसर भाई प्लास है ना यार। ये देखें, इतना मुश्किल नहीं होता है। इससे पहले यू बना लेना है और उसके बाद इसके अंदर ऐसे। ये देखें मेरा भाई, इतना मुश्किल काम नहीं है, क्योंकि यू इस साइड पर देना है, इस तरफ से नहीं रखना, क्योंकि इस तरफ से रखोगे तो आप बाहर निकल आएगा, बाहर निकल आएगा इस तरफ ऐसे ऐसे मेरा भाई। से ये थोड़ा सा बड़ा है, इसकी आंसर किया। ये देखें मेरा भाई, इस तरह इसे। ये देखें मेरा भाई, ऐसे करना है ऐसे, और इसे यहाँ पर बैंड करना है। इसे बैंड करना है प्लास की या थीनर की मदद से, या किसी चीज़ के पंच के साथ। ये देखें ऐसे, ये हो गया। और उसके बाद हमने इसे इसके अंदर फेरना है, क्योंकि ये अच्छी तरह बैठ जाए। ये देखें, ये बैठ गया मेरा भाई। अब हमने इसे ऐसे लगाना है, मेरी बात समझे, ऐसे लगाना है। इस साइड को अंदर वाली साइड की तरफ करना है, ठीक है मेरा भाई। और एक और भी हम रखेंगे, क्योंकि ये पुराना हो चुका है, मोटरसाइकिल की शाफट में मसला है, नहीं तो ये नहीं डालनी पड़ेगी। और ये हमारा जो टोटका है, ये ऐसा ज़बरदस्त टोटका है कि इसके साथ ना मोटरसाइकिल काफ़ी देर चल सकता है और ख़राब नहीं होगा, 100% नहीं ख़राब होगा। ना आपके शाफट को मसला होगा। कुछ आदमी जाके वेल्ड करवा देते हैं, खरादी के पास चले जाते हैं, या वहाँ पर वेल्ड करवाना शुरू कर देते हैं। वो काम बिल्कुल नहीं मेरा भाई, ठीक है। ये देखते अच्छी तरह, ये इसे ऐसे लगाना है मेरा भाई, ऐसे। ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं करनी, बार बार आपको यही बताता हूँ। इसे बराबर में रखना है, ठीक है। और किसी चीज़ से पंच करना है। ये देखें, प्यार प्यार से करना है, इतना ज़ोर ज़बरदस्ती वाला काम नहीं है। ये देखें, ये जेन्युइन हो गया। ये देखें, ठीक है मेरा भाई। और प्लीज़ आपकी मेहरबानी होगी, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और अल्लाह पाक आपको खुश रखे।